ओ सिट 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 सिट। तो गाइस अभी आपने देखा होगा इंट्रो क्लिप में मेरा एक दोस्त है यामाहा R15M से व्हीली मारते हुए गिर गया। हुआ क्या, उसके कहने के मुताबिक वो क्विक शिफ्टर ऑन करना भूल गया अपनी बाइक का, जिसमें कि फर्स्ट गियर की जब लिमिट हो गई तो ऑटोमेटिकली सेकंड गियर लग गया। मुझे तो आइडिया नहीं है, मैंने कभी उसकी बाइक ट्राई नहीं करी है। R15M वर्जन 4 मुझे आइडिया नहीं है क्या है क्या नहीं। जिन लोगों ने ये बाइक चलाई है या जिन्हें पता है इसके बारे में क्या हुआ है, क्या ऐसा हो सकता है कि क्विक शिफ्टर की वजह से बंदा गिर सकता है व्हीली लगाते हुए, कमेंट में बताएं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ओ सिट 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 सिट। ओ सिट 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 सिट। ठीक है, साले इतनी क्यों उठा दी।